एक ऐसा भैरव जो बालक है पर सबसे प्रचंड। इन्हें कहते हैं बाटुक भैरव, काल भैरव का बाल स्वरूप। ये बालक नहीं, शुद्ध शक्ति है जो भय को भी डरा दे। काल भैरव समय को नियंत्रित करते हैं, पर बाटुक भैरव समय से खेलते हैं। इसीलिए तंत्र साधना में सबसे पहले बाटुक भैरव का स्मरण होता है। जो इन्हें बालक समझे वो इनकी शक्ति कभी नहीं समझ पाएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।